देखिए मित्रों, ये है जूसांदी के काढ़ा। और ये जो पूरा पैकेट होता है इसको हम ऐसे कम से कम 1.5 गिलास पानी में पूरा पैकेट ऐसे ही डाल देते हैं और इसको फिर खूब खदकाते हैं। जब इसमें अच्छी तरह से खदका पड़ जाता है तो इसको छान कर या तो इसमें शहद मिला लें या बिना शहद के ही ऐसे ही पी जाएं। बहुत टेस्टी भी लगता है और पूरा का पूरा जितना भी आपका बलगम कफ जो भी जमा हुआ है फेफड़ों में वो सब बाहर आ जाता है और इसको पीने के बाद बहुत बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। आप यकीन कीजिए और एक बार इसको पी कर देखिए। आपको अगर हमारा नुस्खा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।